हमारे कोई भी ईवी के डीलर के पास ये टाइप की अगर गाड़ी होगी, है ना, तो इस गाड़ी के अंदर आपको कॉमन दिक्कतें आने वाली है। ये लुक की जो गाड़ी है, ठीक है, तो इसके अंदर कॉमन दिक्कत आती है कि ये जो मडगार्ड है ये ढीला हो जाता है। ठीक है, ये ढीला होने की वजह है इसके पीछे के ये दो लाइट्स, सॉरी ये दो हिंजेस, ये इधर से एक है, आपको अगर प्रॉपरली दिख पा रहा होगा तो ये, और सेम इस साइड से भी आती है ये वाली, है ना। ये ब्रेक हो चुकी है और ये जब वाइल रनिंग ये आवाज़, ये नॉइज़ क्रिएट करते रहती है। तो इसके ऊपर सॉल्यूशन ये है कि हम इसे ये जो पोर्शन है, मैं थोड़ा जूम करके बताता हूँ आपको, यहाँ से इसे हम कट कर लेते हैं नीचे से और ऊपर से, दोनों साइड से। ठीक है, मैं आपको इसका इनर साइड से व्यू दिखा देता हूँ। ठीक है, इसे हम एक ये पॉइंट से कट कर लेते हैं और दूसरा यहाँ से, सो दैट इसका और इसका कनेक्शन टूट जाता है और ये नॉइस नहीं करता है। सेकंड, हम इसके ऊपर सॉल्यूशन का क्या निकालते हैं कि हमारे पास एक ड्रिल मशीन है, हम ड्रिल मशीन से इसके ऊपर एक ये एज के ऊपर एक स्क्रू मारते हैं, ये एक एज पर एक स्क्रू मारते हैं, फिर ये प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाता है। मैं आपको इसका मेकिंग का एक वीडियो आपको शेयर करता हूँ। ठीक है, ये हमने अभी दोनों पॉइंट तोड़ दिए। ठीक है, अभी हम यहाँ पे स्क्रू करने वाले दो, मैं आपको ये दिखाता हूँ स्क्रू फिटिंग हो जाने के बाद। ये जो आवाज़ कर रहा था अभी ये आवाज़ नहीं करेगा, क्योंकि इसे आवाज़ करने के लिए अभी यहाँ पे हमने कोई स्पेसिंग अटैचमेंट में रखी है। अभी ये पहले से ज़्यादा अभी स्टर्डी हो चुका है। ये जैसे अभी आपने पहले देखा था, अभी ये पहले से ज़्यादा स्टर्डी हो चुका है। ओके, तो ये सॉल्यूशन था ये मॉडल की गाड़ी के ऊपर का।